Good afternoon, guys. Very well, sir. How are you doing? I am good, thanks, and you? Great, how's your life? It's glorious. Start. By all means. By all means. I came yesterday. I came yesterday. बोलो तो. I came yesterday. क्या? आपका दोस्त? My friend came yesterday. दोस्त आया था नहीं? My friend came yesterday. My friend came yesterday. Yesterday बोलो. My friend came yesterday. My friend came yesterday. My friend came yesterday. करोगे? किसके कंप्यूटर जरा रेजो हैंड बस इतनों का कंप्यूटर है और बाकी सब भाई अच्छा मतलब एक दूसरे को मुंह देख करके हाथ खड़ा कर रहे हो है मतलब किसी के ऐसे जो खड़े हैं थोड़े कंप्लीट है डाउन अच्छा नहीं है तो कोई नहीं मैं अभी कराने जा रहा हूँ उसके बाद फिर से पूछूंगा ठीक है यानी पैसे के ना क्या होता है अकाउंट मनी क्या होता है अकाउंट मनी क्या पूछो कितना मैंने पूछो अकाउंट मनी क्या अकाउंट यस अकाउंट बोलो कुछ अकाउंट अकाउंट पूछो गिनता है कि नहीं बोलो जी दर्जी काउंट मनी क्या दर्जी काउंट मनी गिनता ना गिनता नॉट काउंट मनी बोलो जी नॉट उसने गिने थे कि नहीं डिडी काउंट मनी बोलो काउंट यस काउंटेड मनी क्या काउंटेड बोलो जी He has counted money. बोलो जी He has counted money. अरे आवाज़ He has counted money.
यहाँ किस किस के कंप्लीट नहीं है, किस किस के नहीं है? वन तुम्हारे नहीं है, और जी राजेश, दिनेश और जितेंद्र, प्रियंका, बस फोर के कंप्लीट है, बाकी सब कंप्लीट है। फाइव, अच्छा और बस फाइव, तुम भी जीतू थोड़े थोड़े, छह सिक्स कवर कर रहा है। चलो बाकी सबके हैं तो है ठीक है, तो भाई फिर उनमें से पूछ लिया जाए, फिर चेकआउट तो करा जाए। चलो तो भाई किसको बुलाया जाए, किसको बुलाया जाए, किसको बुलाया जाए? बिल्कुल तुम आ जाओ, चलो जल्दी से। कंप्लीट है, देखो तो सही कैसे कंप्लीट है। आ जाओ पर, घबरा क्यों रहे हो? Do you speak English? Yes, I speak English. Does your friend speak English? Yes, my friend speaks English. Did you speak English? Yes, I spoke English. Did your friend speak English? Yes, my friend spoke English. Will you speak English? Yes, I will speak English. Will your friend speak English? Yes, my friend speaks English. You are making mistake. My friend will speak English. Good. Are you speaking English? Yes, I am speaking English. Is your friend speaking English? He is speaking English. Have you spoken English? Have you spoken English? I have spoken English. Has your friend spoken English? My friend has spoken English. You are making mistake. My friend has spoken English. अच्छा जी, क्या बात है भाई, इस मतलब तैयारी है। तो did you do practice at home? Did you do practice? Yes, I did do. Did you do कैसे जाएगा? दोनों के साथ जाएगा साथ में? Yes, I did. Yes, I did. Yes, I did. So did you converse at home? Yes, I conversed at home. I conversed at home. Do you study? Yes, I study. Do you study in school? I did not. I do not. I do not study school. In school. In school. Do you study in college? I did not. I do not. I do not study in college. In college, yeah. Do you go to school? Yes, I do not. No, I do not college. I do not. You are making mistake. What are you doing now? क्या कर रहे हो भैया? Do you go to school? Yes, I go to school. You go to school? But before some time you said I do not go to school. What is this? अभी तो कहा था कि मैं नहीं जाता हूँ. Do you go to school? Yes, I go to school. Do you go to college? Yes, I do not go to college. You do not go to college, but you go to school, eh? So, do you study in school? Yes, I study in school. Yes, I study in school. जरा ऊपर कर दो सही से. जरा इसको हटा लो. Yes, I. Just come. Yes, I. I study. Yes, I study in school. तो अभी थोड़ा देर before sometime you said that I do not study. Just give side. Just go from here. आराम से निकलना है. आराम से. तो बिफोर सम टाइम यू सेड दैट आई डू नॉट स्टडी इन स्कूल, व्हाट इज दिस? ये सब क्या है? अभी तो कहा था कि मैं नहीं पढ़ता स्कूल में, अभी तो कहा था। सो डू यू टेल अ लाई? झूठ बोलते हो? डू टेल अ लाई? आई डू नॉट टेल अ लाई। बट बिफोर सम टाइम यू सेड दैट आई डू नॉट स्टडी इन स्कूल, बट राइट नाउ यू सेड आई स्टडी इन स्कूल। सो व्हाट इज दिस? क्या है सब? Do you make mistake? Do you make mistake? गलती करते हो? No. You do not make mistake. So did you make mistake? गलती की थी? That was your mistake, na? Yes. So did you make mistake? Did you make mistake? I did mistake. No. I do mistake. I made mistake. I made mistake. I made mistake. Make a second form made होता है ना, तो I made mistake. Do you cook the food? I do not cook the food. Does your mother cook the food? My mother cooks the food. हाँ, रट्टा नहीं लगाना है, my friend के पीछे पड़ गया, मैंने चेंज कर दिया. Okay, did you cook the food? I did not cook the food. Did your mother cook the food? My mother cooked the food. Did I make a mistake? My mother cooked the food. Yes, good. Will you cook the food? I will not cook the food. Will your mother cook the food? My friend. You are making mistake. My mother. इसका मतलब घर पर प्रैक्टिस जो है, माय फ्रेंड की रट्टा लगा के खड़ी है, खूब है वो प्रैक्टिस किया, रट्टा लगाया ना, बढ़िया वाला तो रट्टा नहीं लगा ना, समझना भी थोड़ा सा जोर डालना है दिमाग पे ना। आर यू कुकिंग द फूड? आई एम नॉट कुकिंग द फूड। इज योर मदर कुकिंग द फूड? इज ही। क्या मेक मिस्टेक? इज योर मदर कुकिंग द फूड? ही इज
ही नहीं आएगा, सी आएगा, सी इज कुकिंग द व्हाट इज योर मदर कुकिंग द फूड, बस योर फ्रेंड को जगह मैंने योर मदर बोला है, इज योर मदर कुकिंग द फूड, सी इज कुकिंग द फूड, सी इज कुकिंग द फूड। अरे बात नहीं पीछे क्या है तो ये कौन सा टाइम है भाई खाना बनाने का, आलू क्या देखा ना, सी इज कुकिंग द फूड नाउ, खाना बना रहे हैं, ये कौन सा टाइम है खाना बनाने का, कुछ लगता तो है नहीं भाई है ना, तो ब्रेकफास्ट का टाइम है ना, लंच का टाइम ना, डिनर का टाइम, सो आर यू टेलिंग अ लाई, आर यू टेलिंग अ लाई, सो स्पीक ना, इफ यू आर नॉट टेलिंग यू शुड से आई एम नॉट टेलिंग अ लाई, आई एम नॉट टेलिंग अ लाई, ओके, सो हैव यू कुक्ड द फूड, I have not cooked the food. I am saying cooked, not cooking. Because have takes action plus thought form. So have you cooked the food? I have not cooked the food. दिमाग खराब है कहीं? जब मना किया कि ध्यान से सुनना क्यों बात कर रहा है? बाहर बैठ जाएगा जा करके। Have you cooked the food? I have not cooked the food. Has your mother cooked the food? She has cooked the food. अब प्रैक्टिस तो तुमने की है, बहुत बढ़िया बात है, प्रैक्टिस किया घर पे जाकर प्रैक्टिस किया आपने, बट जो मैं डेली वेज एक्शन कराता हूँ उन पे आपने प्रैक्टिस किया, इसके अलावा योर फ्रेंड को लेकर के ही प्रैक्टिस किया, am I right? Right, ना मैं? और यही चीज होता है, मतलब क्या चीज है, अब मैंने जितना कहा तुमने इतना ही किया, और आगे बढ़ना है ना, मैंने कहा था कि भी चलो योर फ्रेंड को लेकर के एक डू और फिर डज योर फ्रेंड ऐसे करके आपको परमिशन करना, इतना आपने किया, बट पता है क्या, जब मैं योर फ्रेंड की बात करता हूँ तो वहां पे कोई भी आ सकता है, तीसरा व्यक्ति कोई भी आ सकता है ना, एक्स वाई जेड वहां पर कोई भी आ सकता है, और इसके अलावा आपको सभी पे प्रैक्टिस पे करना है, ठीक है, आज भी मैं तुम्हें क्लियरली बता रहा हूँ कि सभी पे करना है, यानी कि योर फ्रेंड को ही रटना है, और अभी जब योर फ्रेंड को रटा है तो आप कर भी रहे थे योर फ्रेंड, तो आपको ना सभी पे करना है, सभी को बोल रहा हूँ ये बात, सभी को जो है मतलब ये नहीं कि योर फ्रेंड पर ही अटके रहना है, योर फ्रेंड को लेकर के किसी को भी ला सकते हो, योर ब्रदर ला सकते हो, योर मदर ला सकते हो, फादर एक्स वाई जेड कोई भी आ सकता है, तो योर फ्रेंड का ही रटर नहीं लगाना है, तो जितना मैंने बोला उतना ही आपने किया है, तो कोई नहीं, चलो जितना बोला इतना तो आपने करा, कुछ तो ये भी नहीं करते हैं, तो आपने ये सब किया, वो तो वहां कोई प्रैक्टिस मतलब वहां पे कोई प्रॉब्लम नहीं थी, काफी हद तक बढ़िया था, बहुत बढ़िया था, ठीक है, जो योर फ्रेंड वाला सिस्टम था वहां पर मैंने पूछा तो बढ़िया था, बट इसके अलावा जब मैं पूछ रहा हूँ तो थोड़ी सी दिक्कत आ रही है ना, चेंज हो गया थोड़ा सा मामला, मैंने चेंज किया तो थोड़ी सी दिक्कत आई, अभी दिक्कत क्यों आई, क्योंकि प्रैक्टिस नहीं किया, इसलिए मैं बाबा कहता हूँ कि भी प्रैक्टिस प्रैक्टिस करते रहना है, घर पे भी करना है, यहाँ भी करना है, जितना टाइम मिले करना ही करना है आपको, इसके अलावा अब देखो मैंने जितना कहा आपने उतना किया, लेकिन याद रखना जब मैंने कहा था कि भाई आपको अच्छे से प्रिपरेशन करना है, इसके अलावा आपको अपने आप को प्रेजेंट करने का मौका मिलता है, तो यहाँ पर प्रेजेंट करने का मौका इनको मिला, दिया मैंने इनको, तो अब जब हम अपने आप को कहीं पर प्रेजेंट कर रहे हैं तो याद रखिएगा वहां पर प्रिपरेशन और ज्यादा फिर आपकी जिम्मेदारी हो जाती है कि और ज्यादा प्रिपरेशन करके जाना है, फिर कहीं पे आप अपने आप को प्रेजेंट कर रहे हैं ना, तो ये नहीं कि जितना कहा है आप उतना ही करेंगे, उसे आउटर भी आपको मेहनत करना है, उसे अलग भी आपको मेहनत करना है, और ऐसा करेंगे तो फिर और ज्यादा चमकते है ना, और ज्यादा अच्छा लगता, मान लीजिएगा जैसे आंसर योर फ्रेंड को लेकर के दिए, इसके अलावा और योर मदर वगैरह और भी कुछ भी पूछे उसको लेकर के दे दे तो और अच्छा लगता है ना, हाँ बाकी पर प्रैक्टिस बढ़िया है आपका, याद रखना तुम पीछे हटने वाले नहीं हो और तुम बहुत आगे जाने वाले हो, इसलिए अपना योर फ्रेंड के अलावा योर मदर को भी साथ साथ आपको लेकर के चलना, कुछ भी मतलब थर्ड व्यक्ति कोई भी आ सकता है, थर्ड पर्सन, तो सबको साथ लेकर के चलना, सभी में प्रैक्टिस करना है, क्योंकि जब आप अपने आप को प्रेजेंट करने जा रहे हैं तो ये नहीं एक चीज बता बस वही है, अब एग्जाम में मानेगा तुमको कह दिया कि भैया पहले चैप्टर से आएगा दूसरे चैप्टर से आएगा, लेकिन उसमें चैप्टर है 10, तो भैया कुछ नहीं कि पहले दूसरे से आएगा, हो सकता है आगे से फिर दिया जाए, तीसरे से दिया जाए, चौथे से दिया जाए, तो इसलिए फिर आपको आगे खुद समझ लेना है कि जब एग्जाम देने जा रहे हैं तो एग्जाम देने का मतलब है कि कुछ भी पूछ सकता है वो, उसका अपना हेड रखे वो कुछ भी पूछ सकता है, पर आपको रेडी रहना है कि हम सारे सवालों के जवाब देने के लिए तैयार हैं, है जब बोल दिया था कि भाई एग्जाम के लिए आपको प्रिपरेशन करना है, तो ये नहीं कि जो टीचर ने आपको निशान लगवा दिया सिलेक्टेड वही तुमको प्रिपेयर करना है, उसके आउटर भी क्वेश्चंस प्रिपेयर करने हैं, अपना माइंड भी खर्च करना है,
है, आउटर मेहनत भी करना, जितना कहा जाए उतना नहीं करना ना, क्योंकि अब यहाँ मौका मिला तुम्हें अपने आप को प्रेजेंट करने का, तो यहाँ पर अपना अच्छे से फिनिशिंग देने की बात थी, तो यहाँ पर जब फिनिशिंग देने की बात है तो एक ऐसे प्लेटफॉर्म पर तुमको खड़ा किया जाता है, तो वहाँ पर और ज्यादा जिम्मेदारी होती है, और ज्यादा मेहनत करके हम आए और ज्यादा अपना बेहतर अपना दे सके ना, अपना बेस्ट करें, पर बाकी बहुत बढ़िया किया है, बहुत बढ़िया मेहनत है और टॉप टीम बोल रहा हूँ। चलिए इसके अलावा जो है सभी ने प्रैक्टिस किया लगभग है, और इसके अलावा सभी ने कहा भी कि सर हमारे कंप्लीट हो गए हैं, तो दो चार ने कहा है कि जिनके कंप्लीट नहीं हुए हैं, तो ये सुनने कान खुल करके, जिनके दो चारों के कंप्लीट नहीं है, मैं यहाँ पर सभी को बुलाने वाला हूँ बारी बारी से, तो यहाँ आपके वो प्रैक्टिस हो जानी चाहिए, ध्यान से सुनना है, और जब यहाँ बात कोई भी आता है, कोई भी कन्वर्सेशन करता है, तो इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि ध्यान से सुनना है, और लिसनिंग इज द मेन पार्ट ऑफ स्पीकिंग, याद रखना है बात, सुनना बहुत जरूरी होता है बोलने के लिए, तो इसलिए सुनना भी ध्यान से, अगर आप अच्छे से सुनेंगे नहीं तो जवाब क्या देंगे भाई, जब आप अच्छे से सुनेंगे तो जवाब क्या देंगे, जवाब ही नहीं दे पाएंगे, तो इसलिए सुनना भी आपको अच्छे से है, और सुनने से भी मतलब बहुत कुछ सीखने को मिलता है, याद रखिएगा, तो इसलिए सुनना भी है, इसके साथ साथ आपको प्रैक्टिस भी करना है, जहां जितना टाइम मिले, और ये बात मैं कल ही कह चुका हूँ कि अपने आप को पार्टनर बनाओ, अपने आप पर डिपेंड रहना, दूसरे पर रहना, दूसरे पर डिपेंड रहेंगे तो आप मार खा जाएंगे, खुद से आप कुछ सीखेंगे, कितनी गलतियां आपसे हो फर्क नहीं पड़ता है, बट गलतियां खा करके ठोकर खा कर कुछ सीखोगे तो अपना एक्सपीरियंस अपना होता है, दूसरे का होता है, याद रखना ये बात, ठीक है, अपना अपना होता है, दूसरे का होता है, आपने देखा होगा मान लीजिएगा हाँ कोई भी काम एक्स वाई जेड, आप कोई नया काम है, आपने कोई तुमको सिखा रहा है, दूसरा सिखा रहा है, उससे आपको इतनी जल्दी नहीं आएगा, जब आप उसे खुद कर लेंगे ना दो चार बार तो आपको उसकी प्रैक्टिस हो जाती है, ये देखा होगा, यहाँ तक कि और मैं क्या एग्जांपल दे सकता हूँ तुमको, तुमने देखा होगा कोई भी गेम है मान लीजिएगा गेम की आप शुरुआत करते हैं, दूसरे से सीख करके शुरुआत करते हैं, लेकिन जब उसे खुद खेलते ना तब उसके आप माहिर होते हैं, तब जाकर आपको प्रैक्टिस आती है। एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लो, मान लीजिएगा लगभग सभी ने खेले होंगे मार्बल्स कंचे है, अब जब स्टार्टिंग में खेलोगे तो दूसरे को पूछ पूछ के भाई ये कैसे होता है भाई, इसमें क्या क्या नियम होते हैं, क्या क्या रूल होते हैं, तब धीरे धीरे पता चला ना, लेकिन जब उसे खुद खेलते रहे रात दिन तो सारा कुछ पता चल गया। इसके अलावा स्टार्टिंग में तो निशान भी नहीं लगता था, है मतलब बिलाद भर मतलब काफी एक हाथ दूर जाता था निशाना, लेकिन जब डेली खेलते गए तो ऐसा निशान हो गया तो सीधा उसी पे लग जाता जाके, होता कि नहीं होता, तो प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट, तो प्रैक्टिस मतलब बेहद जरूरी है। तो आज कन्वर्सेशन क्लास टुडे, आज आपका कन्वर्सेशन क्लास है, मैं चाहता हूँ कि आपने कैसा प्रैक्टिस किया घर पे जाकर के, वो सबके सामने जग जाहिर होना चाहिए, got it? Yes, got it. Yes, got it. वो शुरुआत जो है कौन करने वाला है, इन फ्रेशर में कौन शुरुआत करेगा, अच्छा अजीत और अभिषेक और सुमित भाई तीन के हाथ खड़े हो रहे हैं, बस तीन के पास हिम्मत है और किसी के पास हिम्मत नहीं है, और ये बात मैं पहले कह चुका हूँ आपसे, काम भले ही हो या ना हो बट यू शुड से आई कैन डू इट, हाँ मैं कर सकता हूँ, ट्राई तो करना चाहिए, ये बात की बात है कि हो या ना हो बट होना चाहिए हमेशा, आई कैन डू इट, क्या बात है भाई, जीतू का भी हाथ खड़ा हो रहा है, तो मैं चाहता हूँ कि जीतू का नंबर आना चाहिए एक, और एक चाहता हूँ कि सुमित का नंबर आए सबसे पहले, चलो तो आ जाओ जीतू एंड सुमित। गुड आफ्टरनून गाइस, वेरी गुड सर, हाउ आर यू डूइंग, आई एम फाइन गुड थैंक यू, एंड हाउ इज योर लाइफ, इट्स ग्लोरियस, इट्स ग्लोरियस, डू यू स्पीक इंग्लिश, आई स्पीक इंग्लिश, डज योर फ्रेंड स्पीक इंग्लिश, ही डज योर फ्रेंड स्पीक इंग्लिश, थोड़ा जोर से बोला करो ना, यू आर मेकिंग मिस्टेक, ही डज योर फ्रेंड स्पीक, नो, या तो ही आएगा या फिर आएगा माय फ्रेंड, कोई एक बोलना है, या तो ही बोले हो या फिर माय फ्रेंड स्पीक इंग्लिश, माय फ्रेंड स्पीक इंग्लिश है ना, ऐसे इसको भी तो ध्यान रखना पड़ेगा ना, माय फ्रेंड स्पीक इंग्लिश, ओके गुड, डिड योर फ्रेंड स्पीक इंग्लिश, माय फ्रेंड स्पीक इंग्लिश, नाउ ही इज आस्किंग अबाउट पास्ट के बारे में पूछ रहा है, माय फ्रेंड हाँ बोलो, माय फ्रेंड स्पोक इंग्लिश, सेकंड फॉर्म लगाना ना, डिड योर फ्रेंड स्पीक इंग्लिश, ये पूछा है तो पास की बात हो गई, तो माय फ्रेंड स्पोक इंग्लिश, ओके गुड, डिड यू स्पीक इंग्लिश, माय डिड यू डिड यू स्पीक इंग्लिश, व्हाट ही डज ही इज आस्किंग अबाउट यू, घबरा क्यों रहे हो इतना, डरे से हमसे क्यों भाई, तुम्हारे बारे में पूछा है, तुमने इंग्लिश बोला था कि नहीं बोला था, डिड यू स्पीक इंग्लिश, देखो फिर प्रेजेंट में बोल रहे हो, हाँ यही तो है, समझना है, will you speak English? I will speak English, okay? Will he speak English?
I will speak English. No, no, no. He के बारे पूछा, he के बारे में. Will he speak English? He will speak English. Are you speaking English? बोलो. Are you speak? No. तुम्हारे बारे में पूछा ना, आर यू स्पीकिंग इंग्लिश, तुम इंग्लिश बोल रहे हो कि नहीं बोल रहे हो, तो अपने बारे में बताना. आएगा. Now speaking English. Is he speaking English? He बोल रहा है कि नहीं? He is speaking English. इज भी तो लगा ना. He is speaking English. Okay, good. Have you spoken English? Okay, good. Has he spoken English? He has spoken English. Yes, good. He has spoken English. तो अभी प्रैक्टिस में थोड़ी कमी है ना. देखो प्रैक्टिस के लिए ना ये बहुत बढ़िया चल रहा है. मुकुल है, मुकुल को पकड़ लिया करो, ठीक है. घूमते घूमते इनके पास पहुंच जाया करो गांव में. इसके अलावा क्या नाम है, हरीश है, हरीश को पकड़ लिया करो, खुद जाया करो, ठीक है. तो जरूरत तुमको है कन्वर्सेशन की, तो तुम जाया करो, ठीक है. क्योंकि जो प्यासा है वही जाएगा कुएं के पास, कुआ नहीं आएगा प्यासे के पास. चलो तो पूछो इनसे. Does your friend take tea? Okay, my friend takes tea. Did your friend take tea? लेकर की बात ना करो, take tea को ही लो. एक्शन को टेन को से पूछना ना. अब इनको पूछो इन्होंने चाय पी थी कि नहीं. Did you take tea? Yes, good. I took tea. Will you take tea? Good. I may take tea. Will he take tea? Will he might take tea? You are making mistake. He might take tea. No, you are making mistake. Will he take tea? He chai piyega nahi piyega? He will not take tea. हाँ. Have you take tea? Have you taken third form? I have taken tea. Has your friend taken tea? My friend taken tea. You are making mistake. My friend has taken tea. Good. Has he? No, ये तो हो गया. Has your friend तो हो गया ना. अब R को पूछो. R रह गया. Are you taking tea? पहले तो you के लिए पूछो ना. Are you taking tea? R से तो you आएगा, इससे आता है वो, तो your friend तो ना. तो आर यू टेकिंग टी पूछो. आई एम टेकिंग टी. आई एम नॉट टेकिंग टी. इज योर फ्रेंड टेकिंग टी? टेकिंग आई एन जी. ही इज नॉट टेकिंग टी. चलिए एक मिनट रुको, थोड़ा अभी कन्वर्सेशन में कमी है ना, तो और प्रैक्टिस करना. जैसा कहा वैसा करना है, उनको पकड़ लेना है जाकर और कन्वर्सेशन करना है, और अपने आप से करना है. ये भी ना मिले तो फिर अपने आप से करो. बाबा प्रैक्टिस करो, फिर ध्यान से बैठ करके सुनना है ना. गॉट टू सीट क्लब फॉर देम. चले नेक्स्ट इन गर्ल्स. कौन आया गर्ल्स में? हु विल कम इन गर्ल्स? किसी की हिम्मत नहीं हो रही आने की, किसी में हिम्मत नहीं आने की, तो आते क्यों नहीं फिर? एक दूसरे की तरफ सेना मैं नहीं कर रहे. खड़ो जल्दी से पहुंचो. गरिमा गुंजा. I will take tea. थोड़ा कॉन्फिडेंस में बोलो और तेज बोलो, ठीक है. चाहे गलत बोले चाहे सही, बट कॉन्फिडेंस होना चाहिए. यस बढ़िया बोल रहे हो. Will he take tea? He will take tea. Are you taking tea?
आई टेकिंग टी? सही आंसर क्या? आर यू टेकिंग टी? आर यू टेकिंग टी चाय पी रहे हो कि नहीं? Yes, I take tea. Yes, I am taking tea. Yes, I am taking tea. I am taking, taken नहीं आएगा, taking आएगा, ing लगाना ना, काम चल रहा है तो. तुम चाय पी रहे हो? I am taking tea. I am taking tea. तुम पी रहे हो चाय अब? कहाँ पी रहे हो चाय? I am not taking tea. I am not taking tea. Is he taking tea? He is taking tea. Have you taken tea? Have you taken tea? I do not have taken tea. I do not have. You कौन सा स्ट्रक्चर बना दिया आपने भाई? I have not. I have not taken tea. Has you taken tea? Has you होगा? Has. Has he? He या फिर has your friend? Has he taken tea? Has he taken tea? He has taken tea. हीरा चाय पिए कि नहीं बोलो? क्या बोला? क्या बोला? Has he taken tea? तो has he taken tea का has he taken tea कर दिया? और कौन he तुम? He has taken tea. हाँ तो बोलो ना yes को go ahead. हो गए पूरे? तो हिंदी में कहोगे आई हैव कंप्लीटेड बोलो. और मेरे मुझे नहीं लगता कि पूरे हुए भाई बच्चे ना. एक एक बचा नहीं है बिली वाला हो गया? यस सर. बिली वाला? यस सर. अच्छा तो भाई ओके यू आस्क तुम पूछ लो फिर. आस्क पूछो. थोड़ा जोर से बोलो ना. I took milk. Did you take milk? कैसे बोल दो कौन सा बता दे मुझे बता दो. Did you take milk? I took milk. Did you take milk? He took milk. Will you take milk? I will take milk. Will you take milk? I will he take milk. Are you? सही आंसर क्या है? सही आंसर कहाँ था? यस तो ऐसे बोलो ना और सुना करो. मैंने कहा ना लिसनिंग इज द मेन पार्ट ऑफ स्पीच तो सुना करो ध्यान से. यू आर टेकिंग टी? आई एम टेकिंग टी. सही क्वेश्चन है. कैसे पूछ रहे हो भाई? यू आर टेकिंग डायरेक्टली आंसर कर रहे हो. आर यू टेकिंग टी? आई एम टेकिंग टी. टेकिंग टी कहां से आ गया? बात तो दूध की हो रही हुई है. बीच में चाय घुसा दी. आर यू टेकिंग टेकिंग मी? आई एम टेकिंग मी. Is he taking milk? Sorry. Is he taking milk? He is taking milk. क्या रह गया? Have you रह गया ना? हाँ तो बोलो ना फिर. Have you taken milk? Have you taken milk? I am taken milk. I am taken milk. I have taken milk. इसका मतलब अभी प्रैक्टिस में थोड़ी कहीं ना कहीं कमी है, थोड़ी थोड़ी है ना. बट कोई नहीं होगा, ये भी पूरा होगा. जब इतना हुआ है तो इससे आगे भी बात बढ़ेगी. बट वो कब बढ़ेगी? जब बाबा प्रैक्टिस करोगे तो जब मौका मिलता है तो बोला करो. ठीक है ओके गो टू सीट क्लब फॉर देम. चले नेक्स्ट इन बॉयज आ जाओ. अजीत एंड अभिषेक चलो तुम आ जाओ. गुड आफ्टरनून गाइस. वेरी गुड सर. हाउ आर यू डूइंग? आई एम कूल थैंक्स एंड यू? आई एम कूल. हाउ इज योर लाइफ? ठीक ठाक. क्यों हंस रहे हो भाई? सही तो बोला है. क्या खराबी है? मी टू. अच्छा बता तो उनको, देख तो मेरी तरफ. ऐसे कैसे भाई? हेलो ऐसे ही है बस. ये क्या होता है ऐसे बस? हट ना लाए. डू यू रेस्क्यू अदर? दूसरों को बचाना. रेस्क्यू रेस्क्यू अदर्स है एक्शन है. रेस्क्यू अदर्स. आई रेस्क्यू अदर्स. अदर्स. डज ही रेस्क्यू अदर्स?
रेस्क्यू ठीक है, तो इसका रेस्क्यू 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 और एस लग जाएगा तो रेस्क्यू हो जाएगा. ओके डिड यू हैड रेस्क्यू अदर्स I rescued others. अब ED लगाना second form, past form की बात हो रही है. Run your mind. Did he rescue others? Other नहीं होगा, others होगा. Others ही होगा. हाँ तो ये हिंदी में कहोगे I spoke others, ऐसे नहीं, ठीक है? He rescued others. He rescued others. No, rescued. Rescued others. Will you rescue others? I will rescue others. I have rescued others. Has he rescued others? Okay, you ask. तुम पूछो. You earn money? Yes, I earn money. Does he earn money? He does not earn money. Does your father earn money? My father earns money. Did your father earn money? Yes, my father earns money. Is he earning money? He is not earning money. Has he earning money? Earned money. He is not. He has not. He has not earned money. Have you earned money? Earned money. I have not earned money. हो गया? हो गया बेटा क्वेश्चन? विल तो रह गया? Two are left. ना विल इज लेफ्ट भाई विल बचे हैं दोनों को सब बचे विल के. अब देखो मैंने कहा है कि प्रिपेयर करके आना है, अच्छे से प्रिपेयर करके आना है, तो कमी रहेगी ना, कहाँ रहेगी कि एक्शन भी नहीं पढ़ पाए सारे एक्शन. देखो इन्होंने नया एक्शन ले लिया, यही तो है. जब अपना आपको प्रेजेंट कर रहे हैं तो पता नहीं सामने वाला क्या पूछ लेगा. आप तो रट लिया, तुमने तो टेक टी रट लिया, टेक मन रट लिया, स्पीकुलरी रट लिया या फिर लर्निंग में से रट लिया, बट मिला क्या? रेस्क्यू. अब मैं बट एक्शन तो लिखा चुका हूं ना, तो इसका मतलब सब पे प्रैक्टिस करना था. आप जो कहते ना मैं प्रैक्टिस कर लिया, आई हैव डन, प्रैक्टिस कभी पूरी नहीं होती है. बस जितना हो सके बेहतर करने का प्रयास करते रहिए. वॉट वर सीट क्लब फॉर देम. चलिए नेक्स्ट गर्ल्स वेलकम. ओके कम सेकंड वन कौन आएगा? सेकंड वन गुड इवनिंग गाइस. वेरी गुड इवनिंग मैम. हाउडी. सेकंड वन मी टू हैव योर लाइफ इट्स ग्लोरियस. जस्ट स्टैंड अप एंड गो. वेरी कम. कोई किसी को बुला रहा है, कोई किसी को बुला रहा है, कहने से भी आ नहीं रहे हैं. Good evening, guys. Very good evening, ma'am. How are you doing? I'm good, thanks. And you? Meet one. How's your life? It's good, yes. And yours? It's perfect. कैसे? ना कैसे हैं पर सफल में रहो. चले. Do you rotate the kitchen? एक्शन जेन. अच्छा क्या परेशान है? कोई भी एक्शन मिले? नो सर. इसका मतलब प्रैक्टिस में कमी है. अब अगर वैसे क्या तो हम कर लिए, प्रैक्टिस कर लिए. डू यू नीड टू राइट?
I make the bed. Does your mother make the bed? My mother makes the bed, but sometimes. Do you make? Did you make the bed? I made the bed. Speak loudly. Did he make the bed? Did he make the bed? He did not make the bed. Will you make the bed? I may make the bed. Will he make the bed? He may make the bed. Have you made the bed? I have made the bed. Has he made the bed? He has not made the bed. Are you making the bed? I am not making the bed. Is he making the bed? He is not making the bed. Do you fold the bed? I fold the bed. You ask. Tum puchho. Do you cook the food? No, I do not cook the food. Does your mother cook the food? Yes, my mother cooks the food. Did you cook the food? No, I did not cook the food. Did your sister cook the food? Yes, my sister cooked the food. Will you cook the food? I may cook the food. Will your sister cook the food? Yes, my sister will cook the food. Are you cooking the food? No, I am not cooking the food. Is he cooking the food? She is not cooking the food. Have you cooked the food? No, I have not cooked the food. Has she cooked the food? Yes, she has cooked the food. Okay, voter should clap for them. चलो अभिषेक आ जाओ. अभिषेक एंड हृदेश. चलो हृदेश आ जाओ. तो चलो ग्रीन गाइस. व्हाट अबाउट यू? आई एम गुड. एंड हाउ इज योर लाइफ? इट्स ग्लोरियस. व्हाट? एंड योर्स? इट्स एक्सीलेंट. गुड इवनिंग गाइस. थैंक यू सर. हाउ आर यू डूइंग? आई एम गुड. थैंक्स एंड यू? गुड. एंड हाउ आर योर लाइफ? अरे कैसे थोड़ा आराम से होश लेकर के भाई, होश लेकर के चले. क्या पूछा? फिर से पूछो भाई. सर डू मॉप द फ्लोर? I do not mop the floor. Does he mop the floor? He does not mop the floor. Will you mop the floor? I will not mop the floor. Have you mopped the floor? अच्छा वेट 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 नाउ वेट वेट एक चीज बताइएगा, अगर आप आराम से जवाब दे देंगे रुक करके तो कौन सी समय मतलब तुम्हारी बेइज्जती हो जाएगी. इसलिए तो है पहले शुरू ध्यान से ना, फिर अच्छे से जवाब करो. इसके अलावा आराम से आप कन्वर्सेशन करोगे तो सबको समझ भी आएगा और भी सीखेंगे. और आप आगे भागे जा रहे हो, खुद भी गलती कर रहे हो ना, तो उनको कुछ समझ आ रहा, तुमको कुछ समझ आ रहा है. इज ही मोपिंग द फ्लोर? ही इज नॉट मोपिंग द फ्लोर. आर यू मोपिंग द फ्लोर? आई एम नॉट मोपिंग द फ्लोर. वॉइस लाउड ही रहनी चाहिए. मैंने वॉइस को डाउन करने के लिए नहीं कहा है, स्पीड को डाउन करने के लिए कहा है. डिड ही मोप द फ्लोर? ही डिड नॉट मोपिंग द फ्लोर. यू आर मेकिंग मिस्टेक. डिड के साथ आई एन जी किसने पढ़ाया था जी, ये बताइएगा. अरे तो तुमको बोलने दो ना तेज. आप आराम से रिलैक्स होकर आंसर करो ना, इन्हीं के साथ क्यों भाग रहे हो स्पीड में. अरे सबका अपना अपना हुनर है, अपना अपना स्पीड है. आप अपना स्पीड के साथ चलो, दूसरे के साथ चलोगे तो ठोकर ही खाओगे ना, मुंह फूटेगा, घुटने टूटेंगे. तो आप कछुआ की चाल चलो, ठीक है, खरगोश की नहीं. चलो. Did he mop the floor? He did not mop the floor. Did you mop the floor? I did not mop the floor. Now you ask. Do you milk the milk? Yeah, I milk the milk. Does he milk the milk? He milks the milk. Did he milk the milk? He milked the milk. Did he milk the milk? He milked the milk. Will she milk the milk? She will milk the milk. Will you milk the milk? I will milk the milk. Did you milk the milk? I milked the milk. You are milking the milk. दूध निकालना लिखा दिया था तुम्हें? नहीं लिखाया, नहीं लिखाया है. ओके कोई नहीं, दूध निकालना होता है, ठीक है. जो पूछ रहे हैं मिल्क द मिल्क, दूध निकालना. He has milked the milk. Do you come here?
भाई 10 क्वेश्चन तो हो गया ना आपका आगे। हाँ तो इतना ही मौका मिलना है सभी को, आज इतना ही मौका मिलना है सबका नाम आना है। गुड नाइट, क्लैप फॉर देम। नेक्स्ट लवी आ जाओ और शिवानी कस्कम डोंट वेस्ट टाइम। वेट लिसन डोंट टॉक। और आपको पता है जो तुम्हें पता है क्लास में साथ साथ नहीं बैठते वैसे आपस में मतलब कुछ फर्क किए एक दूसरे कुल से, लेकिन आप कन्वर्सेशन करने जा रहे हैं। एक्शन चेंज ये लो जी, चेंज एक्शन भाई, एक्शन चेंज नहीं कहते चेंज एक्शन कहते हैं। कोई बात ये लो रे, कोई बात ना, डजंट मैटर। स्पीक लाउडली प्लीज, थोड़ा जोर से बोलो भाई, पीछे तक आवाज नहीं आ रहा। डिड यू कम हियर? आई कम हियर, ही कम हियर, डिड ही कम हियर, आई भी कम हियर। सही आंसर क्या है? हैं? विल यू पूछा था तुमने अभी थोड़ी देर पहले, विल ही तो पूछा था, फिर से विल ही पूछ लिया, तुमने आंसर गलत किया था, अपने बारे में बता रहे थे। ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, लिसन केयरफुली, देन गिव आंसर। विल यू कम हियर? आई कम हियर, आई विल कम हियर। अच्छा एक बार बताइएगा, ये जोर से पूछ लो, कौन सा पता जाए कि विल यू कम हियर? Yes, I will come here. ऐसे कौन से आप बता रही हैं? He will come here. Have you come here? You. तुम्हारे बारे में पूछा है। I have come there. Good. Has he come here? He has come there. Okay, no. Okay, जी, 10 क्वेश्चन इनके? Yes. Okay, yes. You ask, तुम पूछो तो. Did you take me? Does your friend take me? My friend takes me. Will you take me? Have you taken tea? हो गए पूरे खुद को ना पता। हैज का पूछा, इसके अलावा और एक और आ गया, कौन सा आ गया? इजी रह गया है। इजी टेकिंग टी, डिडी पूछो, ही टुक टी, ही डिड टेक टी, इसका मतलब कन्वर्सेशन में कमी है, है? ऐसे ही है, खाना बनाना पड़ता है घर पे, ऐसी है। चलो कोई ना, करो प्रैक्टिस और है, गो टू सीट, क्लैप फॉर देम। चलिए दिनेश खड़े हो जाओ, तुमने कहा था कि हो गए हैं मेरे कंप्लीट, नहीं कहा था तो मैंने हाथ खड़ा किया, तुमने हाथ खड़ा किया था कि नहीं हुए मेरे कंप्लीट अभी? दिनेश और हम आ जाओ तो, चलो दिनेश और हम तो, चलो खड़े हो, वो हिम्मत दिखा रहे तुम क्यों नहीं? हाँ रिलैक्स होके पूछो, कोई नहीं, डरो मत, जितना आता है उतना पूछो, घबराओ मत। हाँ कोने डू से शुरुआत करो, अपना ना शुरुआत डू से करो। आई डू नॉट टेक, ओके गुड,
डू यू टेक मिल्क? अच्छा एक्सेंट चेंज मत करो इसी से ना, टेक टी से ही पूछो तुम, एक्सेंट चेंज मत करो, डज को लेकर पूछो, अब डू हो गया तो डज पूछो। डज योर फ्रेंड टेक टी? माय फ्रेंड टेक टी? योर फ्रेंड टेक टी? मिस्टर गलती करो भाई, डज योर फ्रेंड टेक टी? तो क्या आंसर किया? माय फ्रेंड टेक टी, ऐसे इस तो लगाना भूल गए। Did you take tea? Your नहीं होगा, you होगा ना, did you take tea? I do not take a tea. No, you are making mistake. Past के बारे में पूछा, did you take tea? तुमने चाय पी थी कि नहीं पी थी? अगर पी थी तो I took tea, नहीं पी थी तो I did not take tea. No, did your friend पूछो ना, did को पूछ रहा ना। पूछो चाय पियोगे कि नहीं पियोगे? हाँ ये पूछा, हैज योर फ्रेंड टेकन टी? तुम्हारे दोस्त ने चाय पिए कि नहीं पिए? तो योर फ्रेंड का फिर माय फ्रेंड ना बन जाएगा? माय फ्रेंड बोलो, माय फ्रेंड हैज टेकन टी? तुम हर किसी का जवाब टेक्स्ट ही क्यों दे रहे हो भाई? माय फ्रेंड हैज टेकन टी। अच्छा एक काम करो, सुनो, प्रैक्टिस हो करना है ना, अभी कमी है ना, तो तुमने प्रैक्टिस कर नहीं रहे हो घर पे, अगर करते ना तो मैं कह रहा हूँ बोल रहे होते ना, तो अभी प्रैक्टिस कमी है। तुमने कहा था सर मेरा एग्जाम चल रहा है, तो अब तो एग्जाम फिनिश हो गए होंगे ना, तो एक काम करो, तुम्हारा क्लास कौन सा है? नाइन्थ है, तुम्हारा भी नाइन्थ है, तो अभी कहीं भी नहीं है, ठीक है? नाइन्थ का एग्जाम हो गया तो माइंड फ्री होना चाहिए, हो गया होगा मेरे हिसाब से, और माइंड थोड़ा सा फ्री हो गया तो मैं चाहता हूँ कि आप पूरा फोकस इंग्लिश को करो फिलहाल, और अच्छा अच्छे से अपना कन्वर्सेशन करो। ओके गॉट योर सीट, क्लैप फॉर देम। एंड गर्ल्स फुल काम, भूमिका, दीप्ति, अपना अपना फ्रेंड में ढूंढा करो जिसके साथ कहा जाए, डिफरेंट डिफरेंट के साथ करना, मैंने कहा था ना ये बात, खड़ा जल्दी से, दिस माय ऑर्डर। चेंज एक्शन, यही सही है, ठीक है। हाँ भाई एक्शन चेंज कर लो जी। प्लीज स्पीक लाउडली बोथ ऑफ यू, थोड़ा जोर से बोलो। Does he abuse? Did he abuse? I did not abuse. Are you abusing? I am not abusing. Is he abusing? He is not abusing. Have you abused? I have not abused. Has he abused? He has not abused. He has not abused.
Abused. Okay, good. You ask. Okay, tell me, sir. Okay, you ask. Speak loudly. Does he learn English? Do you take milk? दूध पीते पीते हो तो ऐसे पीते ऐसे वाले निकालते दूध पीते पानी वाला पीते हो डू यू टेक मिल्क ऐसे पूछो चलो पूछो जो Are you learning English? क्या कहा? हाँ, okay. Is he learning? Okay, good. Have you learning English? सही आंसर की मतलब सही क्वेश्चन था. Have you learning English? ये क्या? आंसर भी कर दिया. I have learned English. Has he learned English? He has learned English. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Completed. Sir. Yes, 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 अच्छा जी अपना पार्टनर आपस में बना ले का आला पीला करके है चलो सही है डिंग गाइस वेरी गुड सर व्हाट्स अप आई एम गुड थैंक यू यू टू हैव द लाइफ इट्स सो नाइस यस प्लीज स्पीक लाउडली बोथ ऑफ यू व्हाट डिड ही रीड रीड की सेकंड फॉर्म रेड बोलेगा रेड बट लिखा जाता रीड ही है Will you take milk? दूध पियोगे कि नहीं पियोगे विल पूछा है विल नॉट डिड आई विल टेक मिल्क पूछा है कहां ज्ञान भास्कर डिड यू टेक मिल्क आई टुक मिल्क डिड ही टेक मिल्क ही टुक मिल्क आर यू टेक मिल्क आई एम नॉट टेकिंग मिल्क इज ही टेक मिल्क ही इज नॉट टेकिंग मिल्क हैव यू taken milk I have taken milk has he taken milk he has taken milk चलिए आवाज पर चलो है भास्कर आवाज नहीं निकलती है आवाज भी निकाला करो भाई कोई दूध वूध पिया करो ठीक है कुछ बॉडी छोटी बनाओ ओके गुड गुड शिट क्लैप फॉर देम एंड गर्ल्स वेलकम अरे कौन आएगा पूजा स्टैंड अप निशा कहीं कोई और निशा है गुड इवनिंग गाइस स्पीक लाउडली प्लीज दोनों के दोनों तेज बोलो ठीक है क्या पूछा फिर से पूछो डज ही लर्न इंग्लिश डज ही लर्न इंग्लिश
Did he learn it? He learned it. Did you learn English? English सीखी थी नहीं सीखी थी? थोड़ा तेज बोलो जैसे मैं बोलता हूँ. Did you learn English? Have you learned English? थोड़ा जोर से बोलो भाई, क्लियरली बोलो. Has he learned English? अगर ऐसे बोल रहे तो कौन से आप बताने वाले, ये तो बता दो भाई. Okay, you ask. Did you speak English? I will speak English. Are you speaking English? Have you spoken English? ये क्या होता है? Have you spoken English? Third form. I have spoken English. Is he speaking English? Speak English. चल रहा है. He is speaking English. घर पे होता है कन्वर्सेशन? क्यों ना होता? क्यों नहीं करते? अरे क्यों ना करते? अरे करते क्यों नहीं? घर पे मना करता कोई? फिर क्यों ना करते? गॉट सीट क्लैप फॉर देम. चले जो रह गए हैं नंबर उनका आएगा, फिर आएगा और फिर तो फ्री होता है. ठीक है, फिर फ्री होता है जब तुम आते नहीं, जब कहा जाता है कि भी कौन आएगा उठ के, ढाक पोल्लू की तरह देख रहे हो उसी तरफ को, वो चला जाए वो चला जाए, पहले वो चला उसको देखो पहले वो क्या करेगा. अरे जब मैं कह रहा हूँ अपना मौका बुनाओ, ये मौका मिलता है लाइफ में, मौके हैं, तुमको अपने आप को प्रेजेंट करने का मौका मिल रहा है, उसको भी आप छोड़ देते हो. अपना प्रैक्टिस करने का मौका मिल रहा है, प्लस लाइव आपको अपने आप को प्रेजेंट कर रहे हो दूसरे के सामने, तो और प्रैक्टिस को ज्यादा ज्यादा फोकस करो. इसके अलावा ये मैं ढूंढा करूंगा, मैं इनके साथ जाऊं उनके साथ जाऊंगी, तो मैं ये दूसरे को पकड़ लेंगे, मैं इसके साथ जा सकूं बस ये लो. अरे दूसरे से भिड़ो, नए नए लोगों से मिलो, कुछ सीखना है तो. मैं कह रहा हूँ कि बाबा तुमसे बाहर जाओगे तो वहां यही ढूंढोगा अपने दोस्त को, नहीं मेरा इंटरव्यू मेरा दोस्त लेगा, मेरी फ्रेंड को ला के लाओ, केबिन में कोई ऐसे ही है. नो सर का खाक नो सर. यस सर. आगे मेरे दोस्त को लेकर आओ, वो लेगी मेरे इंटरव्यू में देना, फिर कराएंगे. हे तो यानी ज्यादा ज्यादा पढ़ने का फोकस करना है, मिस्टेक हो रहा था ना यहाँ पे आके, करा प्रैक्टिस. भूमिका किया था प्रैक्टिस घर पे? अरे किया था प्रैक्टिस घर पे, कुछ पूछ रहा हूँ. भास्कर शरद किया था प्रैक्टिस? किया था? I do practice. So how do you do practice? कैसी करो practice? यहाँ आकर मिस्टेक हो रहा था?
ठीक है, जो रहेगा उनका नंबर फ्रा है। और टुमारो संडे, टुमारो जो संडे जो है फंड टुमारो, कल मजे करो, बट मजे करने के साथ साथ पढ़ भी लियो, ठीक है। मीट और मंडे मंडे मिलाएंगे, तब तक के लिए मास्टर नाइस बढ़ेगी।